Hello and welcome to Kids Heaven Public School online classes. And my dear students, grade 9, we have started our story chapter number 7 with the title Pack-In. And this is from our NCERT book of BEEHIVE. And we checked out about the introduction that it's a story. The author is Jeremy and he is a character himself along with his two friends Harris and George, and they are planning for a trip. So when they are planning for a trip, they begin their packing, and Jeremy insists that he is the best in it. He can pack very well. And I told you in the character they also have a dog with the name Montmorency. We shall see what the dog does today. And along with that, as we read in the first part, Jeremy often forgets his toothbrush. So toothbrush is one of the most important things, but yet he always forgets it. So we are starting with paragraph number 6 today, and let's continue now. So dear students, chapter number 7 की जो हमारी story है पैक इन, हमारी book BEEHIVE में से हम इसको continue कर रहे हैं. हम इसकी reading and explanation continue करेंगे. ठीक है? Now let's start. Of course, I had to turn every mortal thing out now. And of course, I could not find it. I rummaged the things up into much the same state. Okay? अब देखें हमने देखा था कि इनका जो टूथब्रश होता है जेरोमी का वो अक्सर रह जाता है या तो सबसे पहले पैक कर देते हैं ठीक है और फिर उसे सुबह में जो है निकालना पड़ता था. अब जब सबसे पहले पैक करेंगे तो नीचे रह जाएगा ना बैग में, तो इसलिए फिर वो बैग को खाली करते हैं और फिर दोबारा भूल जाते हैं. सो एंडिंग में उसे अपने रुमाल में लपेट के रखते हैं. अब दोबारा ढूंढ रहे थे, फाइनली नहीं मिला. ठीक है, रमेज्ड मतलब ढूंढना जल्दी जल्दी और बहुत ही बेतुके तरीके से जब हम कुछ ढूंढते हैं, जैसे कि आपकी कोई पेंसिल जो है आपकी बुक्स के बीच में गिर गई, सो आप बुक्स उठाओगे ऐसे वैसे तरीके से नहीं, रफली जब आप कुछ ढूंढते हैं तो उसे कहते हैं रमेज. सो वो ढूंढता रहा रमेजली अपने बैग में, वो ढूंढ रहा था अपना ब्रश. ठीक है, एंड must have been before the world was created and when chaos reigned. Of course, I found George's and Harris 18 times over, but I could not find my own. I put the things back one by one and held everything up and shook it. Then I found it inside a boot. I repacked once more. अब देखें, बहुत दफे जॉर्ज एंड हैरिस का तो मिल गया. अब देखें यहाँ जो ये लिखा है ना 18 टाइम्स ओवर मतलब 18 बार. हम ये नहीं कहते कि 18 ही बार मिला, लेकिन इंग्लिश में जब हम ये कहते हैं कि बार बार मिलता रहा, बार बार दिखता रहा, हम ये कह देते हैं कि 18 बार, 18 टाइम्स ओवर मतलब बार बार मिलना. लेकिन उसका खुद का नहीं मिला. फाइनली वो एक एक चीज उठा के वापस रख रहा था वन बाय वन. ठीक है, एक एक करके रख रहा था और हर एक चीज को ऊपर पकड़ के शेक करता था, शूक मतलब हिलाता था. फाइनली उसे कहाँ मिला? आई फाउंड इट इनसाइड अ बूट. एक जूते में मिला था, जो उसने एंड में जूते रखे थे उसमें. अब देखें, लेट्स लुक एट द पिक्चर हियर. ये देखें जेरोमी ये है, ये पैक इन कर रहा है. इनमें से एक दिस इज हैरिस एंड दिस इज जॉर्ज. ये कुर्सी पे बैठा था रिलैक्स करके एंड ये सोफे पे. ठीक है, ये जो है इनका बैग है एंड ये देखिए सामान जो रखा था. अब इनके हाथ में एक बूट है, उसके अंदर टूथब्रश है. सो ये टूथब्रश इसको कहाँ मिला था? बूट के अंदर मिला था. ठीक है, देखो यहाँ भी लिखा हुआ है I found the toothbrush inside a boot. Okay, now let's continue. When I had finished, George asked if the soap was in. I said I didn't care a hang whether the soap was in or whether it wasn't. अब जब मैंने दोबारा खत्म कर लिया सारा, फिर जॉर्ज मुझसे पूछता है कि साबुन सोप रखा या नहीं. मैंने भी कह दिया मुझे कोई फिक्र नहीं, I don't care. ठीक है, कि साबुन रखा या नहीं रखा. I slammed the bag shut and strapped it and found that I had packed my spectacles in it and had to reopen it. अब slammed का मतलब होता है बहुत जोर से बंद करना. ठीक है, shut means close and strapped it. I told you जब चेन नहीं होती है बैग्स में तो पट्टा टाइप का होता है. ठीक है, सो उसे स्ट्रैप करता है एंड देन ये क्या एहसास होता है, इसे देखता है कि इसका जो चश्मा है वो उसमें रह गया. सो दोबारा खोलना पड़ा, री ओपन.
मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब ये RE लगाते हैं हम किसी वर्ड से पहले, इट मीन्स कि हम वो दोबारा कर रहे हैं, क्योंकि RE बनता है रिपीट से, रिपीट का मतलब है अगेन, सो रीओपन मतलब दोबारा खोला. It got shut up finally at 10:05 p.m. and then there remained the hampers to do. So 10:05 में रात के टाइम बैग फाइनली पूरा हो गया, पर अभी भी क्या काम बचा था? रिमेन मीन्स बचना. हैम्पर्स, हैम्पर्स होते हैं बड़ी वाली बास्केट्स जो होती हैं जिनमें हैंडल होता है एंड ढक्कन भी होता है, उसमें हम खाने का सामान रखते हैं. ओके, वो बैम्बू स्टिक्स का बनी हुई होती है, बास्केट्स होती हैं काफी बड़ी बड़ी. So Harry said that we should be wanting to start in less than 12 hours time and thought that he and George had better to do the rest, and I agreed and sat down and they had a go. अब 12 घंटे बाद इन्हें अपनी ट्रिप शुरू करनी थी, तो ये क्या सोचते हैं? जॉर्ज कहता है कि वो और हैरिस जो हैं वो ये हैम्पर्स पैक कर लेंगे. ठीक है, सो आई एग्रीड मतलब मैं मान गया और मैं बैठ गया और उन्होंने शुरू कर दिया. अब देखते हैं कि इन दोनों ने हैम्पर कैसे पैक किया. They began in a light-hearted spirit, evidently intending to show me how to do it. उन्होंने बड़े धीरे धीरे किया था और खुशी से किया था, मतलब ना लाइट हार्टेड स्पिरिट. देखिए स्पिरिट होती है आत्मा, हर्टेड यहाँ पर हम दिल की बात करते हैं, लाइट हार्टेड मतलब हल्के दिल से, लेकिन इसका असली मतलब ये होता है कि बड़े इंटरेस्टिंग तरीके से इन्होंने शुरू किया था, खुशी खुशी और बहुत तरीके से. एविडेंटली मतलब साफ जाहिर था कि मुझे दिखाना चाह रहे थे कि कैसे किया जाता है. खैर, आई मेड नो कमेंट्स. ठीक है, मैंने कुछ नहीं कहा. आई ओनली वेटेड, मैंने सिर्फ वेट किया, इंतजार किया. विद द एक्सेप्शन ऑफ जॉर्ज, हैरिस इज द वर्स्ट पैकर इन दिस वर्ल्ड. जॉर्ज को छोड़ के इस दुनिया का वर्स्ट पैकर हैरिस है. ठीक है, वर्स्ट मतलब सबसे बुरा. And I looked at the piles of plates and cups and kettles and bottles and jars and pies and stoves and cakes and tomatoes, etc. and felt that the thing would soon become exciting. अब क्या क्या था वहां पर? ढेर लगा हुआ था प्लेट्स का, कप्स का, केटल्स जैसे कि टी केटल होती है, बोतल, ठीक है, काफी सारी बॉटल्स थी, जार्स मतलब डिब्बे, पाइज खाने की होती है, स्टव्स जिसपे गरम करते हैं, जलाते हैं, स्टव जैसे गैस स्टव होता है, केक्स थे, टोमेटोज थे, ठीक है, टमाटर. एंड फेल दैट, एंड जेरोमी को फील हुआ कि अब कुछ ना कुछ एक्साइटिंग होने वाला है, मतलब इंटरेस्टिंग. इट डिड, हो गया. क्या हुआ? दे स्टार्टेड विद ब्रेकिंग अ कप. पहले उनसे टूटता है कप. दैट वाज द फर्स्ट थिंग दे डिड. दे डिड दैट जस्ट टू शो यू व्हाट दे कुड डू एंड टू गेट यू इंटरेस्टेड. उन्होंने कप तोड़ा, ठीक है, वो टूट गया उनसे, अब ये दिखेगा कि उन्हें क्या क्या आता है. Then Harris packed the strawberry jam on top of a tomato and squashed it. And they had to pick out the tomato with a teaspoon. अब देखें हैरिस क्या करता है, स्ट्रॉबेरी जैम जो होता है उसे एक टोमेटो के ऊपर रख के स्क्वैश कर देता है, पिचका देता है, फिर उस जैम में से टोमेटो जो थी उसे एक चम्मच से निकाला जाता था. ओह माय गॉड. एंड देन इट वाज जॉर्ज टर्न. अब जॉर्ज क्या करता है, ही ट्रॉड ऑन द बटर. बटर नीचे पड़ा था, उस पे उसका पैर रखा गया तो वो फिसल जाता है. ठीक है, सो ट्रॉड होता है उस पे पैर रखना एंड देन आगे फिसलना. आई डिडंट से एनीथिंग बट आई केम ओवर एंड सेट ऑन द एज ऑफ द टेबल एंड वॉच्ड देम. मैंने कुछ नहीं कहा, ठीक है, से मीन्स यहाँ कहना, बट आई केम पर मैं आया, and sat on the edge of the table. edge means किनारा. ये देखिए यहाँ पर ये रहा जेरोमी, ये वाला यहाँ किनारा जो है ना टेबल का, यहाँ बैठ गया. and watched them मतलब उन्हें देखता रहा. वाह, अब देखें क्या होता है. देखें ये रहा जॉर्ज, ओके, ये रहा बटर, इस पे उसका पैर रखा गया था. ठीक है, now let's move on. It irritated them more than anything I could have said. I felt that it made them nervous and excited. And they stepped on things and put things behind them and then couldn't find them when they wanted them. Okay, उन्हें बहुत चिढ़ हो गई थी कि मैं ऐसे ही आके वो वहां बैठ गया, ये मुझे फील हुआ. लेकिन उससे जो उनको नर्वसनेस भी हुई, एक्साइटमेंट मतलब वो थोड़े से डर से भी रहे थे, शर्मा से भी रहे थे कि कैसे करें पैक इन, लेकिन इंटरेस्टिंग भी बहुत था. वो चीजों पे मतलब पैर रखा गया उनके, चीजों पे, स्टेप मीन्स पैर रखना,
एंड कुछ चीजें उठा के अपने पीछे रख देते कि पैक इन करेंगे, फिर कुड नॉट फाइंड देम, वो चीजें उनको मिली नहीं. Then and they packed the pies at the bottom and put heavy things on top and smashed the pies in. Pies होती हैं खाने की होती हैं, फॉर एग्जाम्पल एप्पल पाइज होती हैं, जैसे कि गुजिया होती है ना उस टाइप की होती हैं पाइज. अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो पाइज थी उन्हें पैक कर दिया नीचे बिल्कुल हैम्पर में, और उसके ऊपर भारी भारी सामान रख दिया. एंड बेचारी पाइज का क्या हुआ, पाइज तो कुचली गई, स्मैश, ठीक है, फ्लैट हो गई, कुचली गई. They upset salt over everything. And as for the butter, I never saw two men do more with one hand and 2 pence over worth of butter in my whole life than they did. अब हर चीज पे नमक भी गिर गया उनसे, ठीक है. एंड बटर, ओ माय गॉड, मक्खन का तो देखें क्या होता है. ऐसे दो लोग जो मक्खन पे चल रहे हैं, फिसल रहे हैं, एंड हाथ पकड़ के बचा रहे हैं खुद को, मतलब बटर ने उनको परेशान कर दिया. After George had got it off his slipper, they tried to put it in the kettle. Finally, remember George ने उस पे पैर रखा था तो उसकी चप्पल पे लग गया था, तो जब उसने चप्पल पे से उतारा, उन्होंने कोशिश करी कि उसे केटल के अंदर रख दें. It wouldn't go in, and what was in wouldn't go out, wouldn't come out. वो उसमें जा नहीं रहा था, बड़ा था, and जो उसमें था वो निकल नहीं रहा था. They did scrape it out at last and put it down on a chair, and Harry sat on it, and it stuck to him. And they went looking for it all over the room. अब देखिए क्या होता है, जितना केटल में गिर गया था वो उन्होंने खुरच खुरच के निकाल लिया, ठीक है. फाइनली फिर एक कुर्सी पे रख दिया. अब बिना देखे हैरिस उस कुर्सी पे बैठ गया. एंड इट स्टक टू हिम, वो उसके कपड़ों पे चिपक गया. स्टक मीन्स चिपकना. एंड दे वेंट लुकिंग फॉर इट ऑल ओवर द रूम, एंड वे उसे ढूंढते रहे पूरे कमरे में. ओहो, चलो. I will take my oath I put it down on that chair, said George, staring at the empty chair. अब जॉर्ज क्या कहता है, ओथ मीन्स कसम, मैं कसम खा सकता हूँ मैंने उस कुर्सी पे रखा था, ठीक है, उस कुर्सी पे घूर रहा था जो अब खाली थी. I saw you do it myself not a minute ago, said Harris. हैरिस कहता है कि मैंने तो खुद देखा था, ठीक है, myself यहाँ है खुद, एंड देखा था, saw तुम्हें, ठीक है, एक बस अभी 1 मिनट पहले. हैरिस बोलता है. Then they started round the room again looking for it, and then they met again in the center and stared at one another. फिर वो सारे कमरे में घूम घूम के ढूंढते रहे, और जब जैसे हैरिस लेफ्ट से आ रहा था, जॉर्ज राइट से आ रहा था, तो फिर कमरे के सेंटर में मिलते हैं और एक दूसरे को घूरने लगते हैं. स्टेयर्ड का मतलब घूरना होता है. Most extraordinary thing I have ever heard of, said George. ठीक है, extraordinary, बहुत ही अजीब व गरीब. सो उसका कहना है कि सबसे ज्यादा अजीबो गरीब चीज है जो उसने कभी सुना है कि बटर गायब हो गया. सो मिस्टीरियस, सेड हैरिस. कितनी मिस्टीरियस मतलब खुफिया बात है या अजीब बात है, कहाँ चला गया बटर. देन जॉर्ज got round at the back of Harris and saw it. Why, here it is all the time, he exclaimed indignantly. सो जॉर्ज क्या करता है, फिर हैरिस के पीछे जाता है एंड देखता है, मतलब उसके पीछे से गुजर रहा था तो देखता है, तो कहता है, हाँ यहाँ था सारे, मतलब पूरे समय जब हम ढूंढ रहे थे वो तो यहाँ लग रहा था. स्टैंड स्टिल, कैंट यू, रोर्ड जॉर्ज, फ्लाइंग आफ्टर हिम. अब वो चलने लगा था हैरिस, तो जॉर्ज उस पे बहुत जोर से चिल्लाता है कि रुक जाओ, खड़े रहो. स्टिल का मतलब है बिना हिले, स्टैंड मीन्स खड़े रहो. सो खड़े रहो, क्यों फिर रहे हो, ठीक है, चलो मत, बस रुक जाओ. एंड दे गॉट इट ऑफ एंड पैक्ड इट इन द टी पॉट. फाइनली वो उसे उतार देते हैं, मतलब जॉर्ज हैरिस पे चिपका हुआ था उसे उतारते हैं, एंड एक टी पॉट पे, चाय की केतली में उसे पैक कर देते हैं. Montmorency was in it all, of course. Montmorency's ambition in life is to get in the way and be sworn at. If he can scream in anywhere where he particularly is not wanted and be a perfect nuisance and make people mad and have things thrown at his head, then he feels his day has not been wasted. अब आती है एंट्री मोंटमोरेंसी की. मोंटमोरेंसी इनके कुत्ते का नाम है, ठीक है. मोंटमोरेंसी का एम्बिशन क्या है लाइफ में, मतलब देखें है कुत्ता ही, लेकिन तरीका देखें लिखने का कि उसकी जो लाइफ का एम्बिशन है, मतलब उसकी क्या ख्वाहिश है कि वो हमेशा रास्ते में आए
और उसको मतलब sworn at, उसे डांटा जाए, एंड अगर वो कहीं भी घुस सकता है जहां उसकी